उठाओ उसको उठाओ। बड़ा उसके बच्चा गिर गया था माटी में और उठाएगा ऊपर में। अच्छा आदमी थोड़ा कष्ट करके ऊपर जाके बाद उसका मदर का पास रख दिए। कौन हाथे पकड़ो। ऊपर उठाए ऊपर बासा है उधर है अंदर वो रख दी। गुड उसका मदर के पास रख दो उधर ही। ये पक्षी का बच्चा गिर गया था और नीचे से उठाया ऊपर मदर के पास रख दिया। ये आदमी है ना, आदमी अच्छा है, बहुत गोरा। देखा जाओ हो गया देखा जाओ। हाँ जाएगा इसका एक और है। ओके आ जाओ इसमें सीरीटी देखेगा तो प्रॉब्लम हो गया तो बोलेगा क्या करो। गुड बॉय।